ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव। हर हर महादेव। आज हम बाणासुर की एक बहुत ही पुरानी और शक्तिशाली कहानी में उतरेंगे। एक ऐसी गाथा जो भक्ति, शक्ति और अहंकार के महीन धागों से बुनी हुई है। ये एक ऐसा सवाल है जो इस पूरी कहानी के केंद्र में है। तो चलिए इस यात्रा पर निकलते हैं और देखते हैं कि भक्ति कैसे अहंकार का खतरनाक रूप ले सकती है। तो हमारी कहानी का जो मुख्य पात्र है वो है शक्तिशाली असुर बाणासुर। आइए सबसे पहले उससे ही जानते हैं। देखिए, बाणासुर कोई साधारण असुर नहीं था। उसकी असली पहचान भगवान शिव के प्रति उसकी गहरी अटूट भक्ति से थी। वो शिव भक्ति में पूरी तरह से डूबा रहता था। बाणासुर की कठोर तपस्या और भक्ति से भगवान शिव इतने ज्यादा खुश हुए कि वो खुद उसके सामने प्रकट हो गए। और यही वो पल था जिसने बाणासुर का भाग्य हमेशा हमेशा के लिए बदल दिया। और बाणासुर ने क्या मांगा? उसने मांगा अजेयता का वरदान। एक ऐसा वरदान जो उसकी किस्मत लिखने वाला था, लेकिन एक ऐसी दिशा में जिसके बारे में उसने सोचा भी नहीं था। लेकिन देखिए, हर वरदान की एक कीमत होती है। शिव की चेतावनी बिल्कुल साफ थी। जिस दिन अहंकार सिर चढ़कर बोलेगा, उसी दिन विनाश पक्का है। ये एक ऐसी भविष्यवाणी थी जिसका सच होना तय था। और अब हम कहानी के अगले पड़ाव में आते हैं, जहां वरदान ने धीरे धीरे बाणासुर को बदलना शुरू कर दिया था। तो जैसे जैसे समय बीता, शिव का वरदान बाणासुर पर हावी होने लगा। अजेय होने के घमंड में वो देवताओं को चुनौती देने लगा। और फिर उसने अपनी सबसे बड़ी गलती कर दी। भगवान कृष्ण के पौत्र अनिरुद्ध को बंदी बना लिया। बस यही वो चिंगारी थी जिसने महायुद्ध की आग भड़का दी। इस एक घटना के साथ कहानी में एंट्री होती है दूसरी दिव्य शक्ति की, भगवान कृष्ण की। कृष्ण का मकसद बिल्कुल साफ था। ये सिर्फ एक बचाव अभियान नहीं, बल्कि ये ब्रह्मांड के उस संतुलन और धर्म को फिर से स्थापित करने के लिए था जिसे बाणासुर के अहंकार ने बिगाड़ दिया था। और अब हम उस महायुद्ध की ओर बढ़ रहे हैं। एक ऐसा दुर्लभ टकराव जो इतिहास में शायद ही कभी देखने को मिलता है। जरा सोचिए, ये पल कितना असाधारण रहा होगा। एक तरफ थे कृष्ण, धर्म के रक्षक, और दूसरी तरफ थे महादेव, जो अपने ही वरदान से बंधे हुए थे अपने भक्त की रक्षा के लिए। ये सिर्फ दो देवताओं का युद्ध नहीं था, ये वचन और धर्म के बीच का एक द्वंद्व था। एक ओर कृष्ण अपने सुदर्शन चक्र के साथ, और दूसरी ओर महादेव अपने पिनाक धनुष के साथ। ब्रह्मांड की दो सबसे बड़ी शक्तियां आमने सामने थीं, और दोनों की ताकत की तो कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। इस युद्ध की तीव्रता इतनी भयानक थी कि इसका असर पूरे ब्रह्मांड पर पड़ा। आकाश कांप उठा, धरती डगमगाने लगी, और यहाँ तक कि देवता भी इस विनाशकारी टकराव को देखकर डर गए थे। तो चलिए अब युद्ध के उस निर्णायक मोड़ पर चलते हैं जहां इसका अंत हुआ। कृष्ण ने बाणासुर के अहंकार के सबसे बड़े प्रतीक उसकी 1000 भुजाओं पर प्रहार किया। एक एक कर उसकी हर भुजा कटकर गिरी, और उसके साथ ही उसकी अजेयता का भ्रम भी टूट गया। और ठीक इसी निर्णायक पल में शिव ने युद्ध जीतने के लिए नहीं, बल्कि अपने भक्त को बचाने के लिए हस्तक्षेप किया। उन्होंने बाणासुर के जीवन की प्रार्थना की ताकि उसे जिंदा रहकर अपने अहंकार का असली मतलब समझ आ सके। और कृष्ण का जवाब इस कहानी के पूरे सार को सामने रखता है। उन्होंने सहमति दी, ये दिखाते हुए कि लक्ष्य बाणासुर को मारना नहीं था, बल्कि उसके अहंकार को नष्ट करना था। ये सजा नहीं, सुधार था। तो चलिए अब इस प्राचीन गाथा से जो मुख्य संदेश और नैतिक शिक्षाएं मिलती हैं, उन्हें समझते हैं। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? ये हमें सिखाती है कि सच्ची भक्ति से मिली शक्ति एक दो-धारी तलवार की तरह है, जिसे अहंकार बहुत आसानी से नष्ट कर सकता है। ये भी दिखाती है कि शिव अपने भक्त की रक्षा के वचन से बंधे हैं, लेकिन आखिर में धर्म और ब्रह्मांड का संतुलन ही सबसे ऊपर है, जिसे बनाए रखने के लिए शिव और कृष्ण एक साथ काम करते हैं।
और ये पूरा विश्लेषण हमें इस आखिरी और विचार करने वाले प्रश्न पर छोड़ जाता है, क्या सिर्फ शक्ति का होना ही सब कुछ है, या उस शक्ति को सही तरह से चलाने वाला ज्ञान ज्यादा महत्वपूर्ण है? इस पर सोचिएगा जरूर। ओम नमः शिवाय। शिव शिव हर महादेव। जब शंकर तांडव करता है तो पूरा ब्रह्मांड थर्रा उठता है। जगा से बहती गंगा की धारा, नयन में ज्वाला मन में धधकारा। अंबर तक पहुंची शंकर की हुंकार। तापी जाग उठा संसार। नागों का हार भस्म का श्रृंगार। शिव के कदमों में बंधा संसार। त्रिशूल की नोक पे किस्मत रुक जाए। शिव का तांडव समय मोड़ जाए। हर हर महादेव महादेव। तांडव में जब शंकर चले तो काल भी पीछे हट जाए। महाकाल की गर्जना से पूरा ब्रह्मांड कांप जाए। शिव शिव महादेव महादेव महादेव। डमरू की ताल पर नाचा ब्रह्मांड। शिव की छाया में फिर के द्वारा। ज्योतिर्लिंग की ज्योति अंधकार। हर ले शिव मंत्र की शक्ति हर पीड़ा चीरे दे। भूतों के नाथ जग के रखवाले। चरणों में देव गगन में उजाले। जय बोले जय शंकर। ओम त्र्यंबकं यजामहे। शिव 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 शिव। नटराज जब कदम बढ़ाते सितारे दिशा भूल जाते। धधकती ज्वाला धरती थरथराती। शिव का नाद हर भय मिटाती। तांडव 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 हर हर महादेव। आकाश का रंग, माथे का चंद्र, ओज का संग। शिव नाम जपे तो बदले किस्मत। पलक झपकते मिटे विपत्ति। बुराई का अंत है शिव का स्वर। पुकारो तो दौड़ आए भूतों के नरवर। हर शंभू हर हर महादेव। तांडव करो शंकर तांडव करो जग में तेरी ही गूंज रहे। ओम नमः शिवाय। शिव का तांडव अनंत अपार।
नमः शिवाय। भोलेनाथ तेरी महिमा अपार, लंबा और मन को छू जाने वाला। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव, नमः शिवाय। शंभो शंकरा। भोर भय जब सूरज निकले, तेरा नाम ही पहले मुख बोले। ओम नमः शिवाय। गेंदा जल से चरण धोऊं मैं, भस्म लगाए तन सब भोले। ओम नमः शिवाय। नंदी करे दर पर पहरा, गूंजे कैलाश का डेरा। डमरू की थाप पे झूमे सब, महाकाल का रूप है गहरा। जय जय शिव शंभु त्रिपुरारी, भक्तों के तू रखवाली। कंठ में नाग मस्तक पे चांद, तेरी महिमा निराली। शिव धुन में मग्न ये मन है, तेरा ही हर क्षण स्मरण है। भस्म रचाए तांडव रचारे, भक्तों का तू जीवन धन है। कैलाशपति औघड़ दानी, करुणा के सागर भवानी। ओम नमः शिवाय। जो डूबा तेरे नाम में मिल जाए, उसको निशानी। हर हर महादेव, नमः शिवाय। गूंजे गगन में शिव शंभु नाम अमृत धरा पे। जिसने सच्चे मन से पुकारा, शंभो ने उसको अपनाया। कभी भूतनाथ, कभी अघोरी, कभी भोले भंडारी जोरी। कभी रुद्र रूप में प्रकटे, कभी दाता बन के तोरी। तेरे नाम से जल थम जाता, तेरे नाम से विष अमृत बन जाता। कण कण में तेरा वास है भोले, तेरे बिन जीवन सूना लगता। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। शिव शंभु कर दो कृपा। गंगा बहे तेरे चरणों से, भूत पिशाच भागे दरों से। नमः शिवाय। तेरा भजन जो गावे दिल से, छूटे जन्मों के कर्जों से। नमः शिवाय। शिव तांडव की गूंज निराली, तेरे डमरू की शक्ति निराली। त्रिलोक में तू अधिपति है, तेरी कृपा ही सब पर भारी। जय शिव ओ शंकर बाबा, तेरी लीला कौन बताए। जग के सृजन से प्रलय तक तेरी महिमा गूंजे धरा पे। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव। जय भोलेनाथ शंभु देवा, शिव शंभु
भोले शंभू महादेव शंभू।